वफादार कुत्ता और घायल चिड़िया। एक गांव के किनारे एक वफादार कुत्ता रहता था। एक दिन उसने सड़क के पास एक घायल चिड़िया देखी। चिड़िया उड़ नहीं पा रही थी। कुत्ते ने चिड़िया की रक्षा की। उसने चिड़िया के लिए पानी और दाना लाया। कुछ दिनों में चिड़िया ठीक हो गई। चिड़िया ने आसमान में उड़कर कुत्ते को धन्यवाद दिया। दया और करुणा सबसे बड़ी ताकत है। अगर आपको ऐसी कहानियां पसंद है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना न भूलें।